गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। कैसे हो आप लोग? आई होप आप सब ठीक हो गए, मैं भी ठीक हूँ। गाइस आज है संडे और हम निकल रहे हैं शॉर्ट राइड पे। अभी मैं मिल रहा हूँ सौविक भाई से, अंकित भाई, मोइन भाई और 2-3 राइडर्स मुझे मिल रहे हैं। शॉर्ट स्पिन के लिए हम निकल रहे हैं। आज अलार्म भी रखा था सुबह शार्प 6 o'clock। मेरी आंखें खुल गई। एक्सपेक्टेड नहीं था उठ पाऊँगा और उठ गया। कल मैंने डिसाइड किया था संडे मॉर्निंग राइड मुझे करनी है, क्योंकि गाइस अभी बहुत लेज़ी हो गया हूँ मैं। कल रात को गाइस 2:30 बजे मैं घर पे आया। अभी वो एक ब्लॉग मेरा आएगा, उसमें आप लोगों को रीज़न पता चलेगा क्यों मैं देर रात को आया कल। और कैसे हो सौविक भाई? बढ़िया। सॉरी थोड़ा वेट करना पड़ा। अरे कोई नहीं। सो गाइस, जस्ट जय भाई हमको मिले हैं अभी। अंकित भाई और मोइन भाई, सुभान भाई, वो 3 राइडर्स आगे सेल पंप पे खड़े हैं। सो पहुंचते एक बार वहाँ पे। सो गाइस आज हमारा लाइनअप है ZX 10R, GS 1250, ड्यूक 390 है, निंजा 650 है, निंजा 300 है, एक और निंजा 300 आ रही है। बैंक्स क्रैकर्स, मज़ा आ गया। मेड बाय मॉर्निंग, थैंक्स टू एक्रो। वैसे हम लोग शॉर्ट राइड ऐसी कम प्रीफर करते हैं, बट हम सब लेज़ी हो गए हैं। सो अभी स्टार्टअप जो है वो शॉर्ट राइड से ही करना पड़ेगा। पटाखे सुन के बहुत मज़ा आ रहा है मुझे। आई डोंट नो अभी आप लोगों को सुनाई दे रहा होगा कि नहीं। तो पटाखे सुन के मुझे तो मज़ा आ रहा है। अरे भाई मोटो व्लॉगिंग कम, फटाके ज़्यादा सुनाने का मन करता है। उसका माइक का सेटअप चल रहा है जिससे आपको अच्छी आवाज़ सुनाई दे, एग्जॉस्ट नोट्स अच्छी आपको सुनाई दे। जैसे ही गियर शिफ्ट करता हूँ बाइक फटाके मारती है। Oh my God! मजा आ गया सही में गाइस।
सामने गाइस पुलिस खड़ी थी, मुझे लगा शायद रोकेंगे, पूछेंगे कहाँ जा रहे हो, बट गाइस अभी यहाँ पे इतने सारे बाइकर्स आते हैं, पुलिस भी अभी यूज्ड टू हो गई है। अरे मारा पटाखा, वाह वाह मजा आ गया। सुबह सुबह इतनी ठंड होती है अभी तो। सुबह आज 6 बजे मैं उठा, इतनी भयंकर वाली ठंडी लग रही थी। एक मिनट के लिए तो मुझे ऐसा हुआ कि भाई नहीं जाता हूँ, चलेगा वापस सो जाता हूँ। पर आज मुझे अर्ली मॉर्निंग राइड करनी ही करनी थी। और ये देखो अंकित भाई क्रूज कंट्रोल के मज़े उठाते हुए। हम जो जगह पे जा रहे हैं वो है आनंद के पास गैलॉप्स। वहाँ पे काफ़ी सारे राइडर्स आते हैं। बहुत टाइम के बाद मैं जा रहा हूँ, बहुत टाइम हो गया। यहाँ इतनी शॉर्ट राइड मैं प्रीफर नहीं करता हूँ, पर अभी हम लोग इतने लेज़ी हो गए हैं कि स्टार्टअप शॉर्ट राइड से ही करना पड़ेगा। और ये हम आ गए गैलॉप्स रेस्टोरेंट, गैलॉप्स फूड प्लाजा। सो गाइस ये है गैलॉप्स फूड प्लाजा। यहाँ पे काफ़ी सारे राइडर्स आते हैं, अभी आएंगे। हम लोग सबसे अर्लीस्ट ऐसा लग रहा है मुझे। भाई गजब के रिएक्शंस मिल रहे हैं। हाँ आगे वाला फुल्ली एडजस्टेबल है ना सस्पेंशन? हाँ ये शोवा का। हाँ यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। हाँ दोनों नाइट्रोजन भी है। नाइट्रोजन वाला। हाँ सिलेंडर एक्स्ट्रा है और इसमें ये भी दिया है स्टीयरिंग डैम्पर। हाँ ये स्टीयरिंग डैम्पर है। वो पिगी बैंक रिजर्वोयर है वो वाला। पिगी बैंक रिजर्वोयर। हाँ गैस चार्ज। गैस चार्ज हाँ पीछे भी ऐसा ही है। पीछे भी गैस। हाँ गैस चार्ज ही है। यस यस वो भी एडजस्टेबल है ना? हाँ भाई तुम्हारा बंद करो। हाँ भाई सर बंद करो। हाँ ये तो कितनी हल्की लग रही है। अरे वाह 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 क्या बात है। अरे वाह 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 मज़ा आ गया।
मेरा एक खाली फोटो खींचो ना, कोई पोस्ट बहुत अच्छा देना हो तो कैसे देने का? एक पैर ऊपर रखो। अच्छा एक पैर ऊपर रखो। फोटो खींचा रहा है। हैं? कोई भाई बोल रहा है मेरा मुंडी यार कर नीचे चेहरा दिख रहा है। नीचे देखो, नीचे बहुत नीचे देखो। अरे वाह वाह वाह, क्या फोटो खींचा है, वाह। फिर नीचे करना है तुमको। अच्छा अच्छा है। हाँ थोड़ा आम माथो नीचे रखो मैम। हाँ थोड़ा नीचे देखो। हाँ अरे वाह, करे वाह, क्या बात है। 650 वर्सेस निंजा 300। चलो गाइस, बहुत ही अच्छी वाली गर्मी लग रही है। अभी कुछ 10:30 हुआ है। बहुत मस्तियाँ मारी, अच्छे फोटोज़ रील्स शूट किए। यहीं कहीं पे मेरा इंस्टा आईडी आ रहा होगा, काफ़ी अच्छा कंटेंट्स वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। फटाफट से फॉलो कर लेना। अभी टाइम है घर पे जाने का। बहुत टाइम के बाद कुछ अच्छी संडे राइड वाली वाइब्स आज आई। बहुत टाइम के बाद आज कुछ संडे राइड वाली फीलिंग आई। और ये देखो अंकित भाई पूरे मज़े मारते हुए। यही मज़े है भाई एडवेंचर के।